हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, आपको पता था कि मैं काफ़ी दिनों से प्रीवियसली मैं वीडियोस नहीं बना पा रही थी, पर देखो मैं बनाई हूँ बहुत ही डिलीशियस पिज़्ज़ा, चिकन टिक्का पिज़्ज़ा। वाह वाह, इतना टेस्टी पिज़्ज़ा है ये, तो मज़ा ही है इसको देख के। तो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ लाइक करो एंड शेयर करो, सब्सक्राइब तो करो यार। तो ठीक है, बाय गाइस, मीट यू टुमारो।